मेरे को ना मन से उतरने लग गया, सच बताऊँ तो। मेरा अभी नहीं लिया और मेरे मन से उतरना शुरू हो गया। मेरा पता ऐसा हो रहा है कि इसको बेच के कोई और ले लूँ। वीडियो से आपको ये भी क्लियर हो जाएगा कि हमें बाइक जब जो नए लेना चाहते हैं उनको लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए। तो सर्विस वाली टीम थी ना, उन्होंने कोई सेटिस्फेक्शन नहीं मिली। सेकंड सर्विस पर बहुत मैं कह लो बस से बेकार की। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका नाम YouTube चैनल द HR02 में। तो आज हम जो वीडियो लेकर आ रहे हैं ना, तो वो अपनी पूरी टोटली KTM के ऊपर होगी कि KTM RC 200 जो हमारी ये जीप एडिशन है, इसको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। मतलब दिक्कत क्या आ रही है, बहुत लोगों को, आप जिन्होंने ले रखी होगी उनको वो भी में से एग्री कर रहे होंगे कि ना इससे बहुत सारी आवाज़ें आती हैं यार। मतलब मैंने फैब में ली थी, मैं फैब के मार्च समझ लो कि मार्च में ली थी, और अभी कुछ ज़्यादा मंथ भी नहीं हुए, उसमें से बहुत जगह से इसमें आवाज़ें आ रही हैं। तो मैं लोगों को ये बताऊँगा कि आवाज़ें क्यों हैं, उसको हटा कैसे सकते हैं, वो भी मैं इसमें क्लियर कर दूंगा। और इस वीडियो से आपको ये भी क्लियर हो जाएगा कि हमें बाइक जब जो नए लेना चाहते हैं उनको लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए। तो सारा इसके अंदर रहेगा, तो वीडियो में आखिर तक बने रहना है। तो जो इस वीडियो को देख रहे हैं, जो नए हैं, वो सब्सक्राइब कर देना और लाइक जरूर कर देना, क्योंकि इसमें हम बहुत अपना एफर्ट डाल रहे हैं। सिनेमैटिक भी इसमें थोड़े बहुत ऐड करेंगे, जो हम बताएंगे उसमें सिनेमैटिक भी ऐड करेंगे इसके अंदर। तो मिलते हैं आपको आगे। सबसे पहले जो हम बात करते हैं, हमारी ना सबसे ज़्यादा जो आवाज़ आती है, जो मैंने सबसे पहले ही आवाज़ फेस कर ली थी, वो थी इसके हैंडल में से। इसके हैंडल में से ना बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, बहुत ज़्यादा, कि समझ लगता है चू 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 करती रहती है इसमें। मैंने अपने KTM के वहाँ शोरूम पे जाके उनको कहा भी कि भैया इसमें से आवाज़ आ रही है। उन्होंने ठीक करा, पता नहीं क्या करा। इतनी बस सर्विस है ना भाई, मैं आगे KTM से ली थी, इतनी बस सर्विस थी ना उन्होंने। भाई जो शोरूम के वो थे, जो सेल्स मैनेजर थे, वो तो यार बहुत अच्छे हैं, उनके साथ तो उन्हें भाईचारा। लेकिन यार जो सर्विस वाली टीम थी ना, उन्होंने कोई सेटिस्फेक्शन नहीं मिली। सेकंड सर्विस पर मैं कह लो बस से बेकार की, बिल्कुल सेटिस्फाई नहीं हुआ। उनको मैंने स्पेशल कहा था कि इसमें से आवाज़ आ रही है, लेकिन उन्होंने आवाज़ इसमें ठीक नहीं करी है। बहुत लोगों जिन्होंने KTM ले रखी होगी ना, उनको भी फेस कर रहे होंगे। तो मेरे को जहाँ तक इसमें क्या इसका दिक्कत क्यों आती है कि ना, जो बारिश में ज़्यादा देर खड़ी रहे, बारिश बाहर खड़ी है अपनी गड्डी, तो क्या होगा कि वो पानी लगने की वजह से हो सकता है कि वहाँ पे आवाज़ें आ रही हैं। तो इसको कोशिश ये करो, अगर आपने आवाज़ को ख़त्म करनी है तो बारिश में ना खड़ी करो, इसको ऊपर पन्नी रख दो या कुछ रख दो, इसको ढक के रखोगे तभी बची रहेगी, नहीं तो ये आवाज़ें आपको फेस करती रहनी पड़ेगी। तो आपको जो आवाज़ की बात कर रहा हूँ, देखो मैं दिखाता हूँ आपको। रिति भाई यहाँ जूम कर इनको, ये देखो, ये आपको आवाज़ फेस कर रहे होगे। देखो ये आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही है। ये आवाज़ बेसिकली क्या है कि ये जो यहाँ पे कवर से है ना, ये यहाँ पे कवर है, इसकी वजह से है। ये जब हम दबा के रखते हैं, देखो मैं अब इसको करूँगा, देखो आवाज़ नहीं आ रही है। तो बेसिकली इस कवर की वजह से है, या पानी लगने की वजह से, क्या है क्या नहीं। मैंने वहाँ पे दिक्कत दिखाई, लेकिन वो इसको सोल्व नहीं कर पाई। उन्होंने हैंडल करा, उसके बाद जब उन्होंने हैंडल छेड़ा ना KTM के शोरूम वालों ने, उसकी वजह से इसमें वाइब्रेशन ज़्यादा होगी, कि जब मैं हाई स्पीड पे जा रहा हूँ, 100 प्लस जा रहा हूँ, तो वाइब्रेट कर रही है। तो सबसे पहली बार दिक्कत यही है। मैं तो यही आपको जो सजेशन दिया वो यूज़ करो, तो हैंडल की आवाज़ आपकी चली जाएगी। तो हम आगे आपको दूसरे स्टेप पे मिलते हैं कि दूसरी क्या दिक्कत है इसके अंदर। तो अब जो दूसरी आवाज़ जो हमारी आ रही है ना, बेसिकली वो आ रही है हमारी यहाँ पे जो है ना टायर के पास से। मतलब कि जो डिस्क है ना, ये ज़्यादा आवाज़ें करती है। ये डिस्क में से आवाज़ आना शुरू हो जाती है। जो हमारे पैड्स होते हैं ना, ये लगना शुरू हो जाते हैं। आगे के पीछे भी सेम ये इशू है कि आगे से आवाज़ आना शुरू होती है। वो बेसिकली आवाज़ क्यों आती है, क्या होता है जब हम बारिश में चला रहे हैं, बेसिकली ज़्यादातर जो आवाज़ें हैं ना, पानी लगने की वजह से ही हैं। तो वो आज क्यों आती है कि वो इसमें दिक्कत इसलिए होती है कि क्या होता है, जो हमारे पैड्स होते हैं ना, बारिश में फूल जाते हैं। तो उस वजह से क्या होता है, वो एक तो हमारी ब्रेक भी कम लगने की वजह से, क्यों क्या होता है, फूल जाते हैं। उस वजह से ब्रेक पैड अच्छे से उसको, जो हमारे डिस्क को पकड़ नहीं पाते, उस वजह से उसकी आवाज़ आने लगती है, घिस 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 करता है। तो एक वो आवाज़ है। तो सेम पीछे से आवाज़ भी रहती है। और इसमें सबसे बड़ी दिक्कत हम क्या है, इसकी ना बहुत जल्दी जो चेन है ना, बहुत जल्दी ढीली हो जाती है, बहुत जल्दी। अभी बेसिकली मैंने मुश्किल से मुश्किल 15 दिन भी नहीं होंगे, 15 दिन पहले अभी मैंने इसको टाइट कराई थी, और 15 दिन में ये चेन दोबारा से ढीली हो चुकी है। तो आज दोबारा मेरे को अभी चेन कराने जानी है। और लूप तो भाई साहब इसका मुश्किल 2 से 3 दिन चलता है, उससे ज़्यादा चलता ही नहीं है इसके अंदर लूप। ठीक है, बहुत सारी ऐसी आवाज़ें बहुत ज़्यादा दिक्कत कर रही है मेरे को, तो कि अभी नहीं ली है और इतनी ज़्यादा आवाज़ें मैं फेस कर रहा हूँ यार, मन उठ जाता है कि यार अभी तो ली थी, अभी 2.5-3 लाख रुपए लगाया, और अभी से ही इसकी आवाज़ की हालात इसके ये है। तो ये सारी दिक्कतें मैं फेस कर रहा था। मैं सोचा यार आपसे सबसे शेयर करूं, क्योंकि मेरे जो बहुत सारे हैं, जो मेरे सब्सक्राइबर, जो मेरी फैमिली है, उनके पास भी KTM है। वहाँ पर कमेंट करते हैं, भैया यहाँ से आवाज़ आ रही है, भैया इसकी आवाज़ क्यों आ रही है ऐसे। अभी मैंने थोड़े दिन पहले ली, तो ये सब दिक्कतें हैं। इसका सोल्यूशन भी मैंने आपको बता दिया है, क्या है, बेसिकली पानी। तो पानी से बचाओगे तो बची रहेगी, लेकिन यार अब तक कहीं लेके जाना तो पानी तो लगेगा ही लगेगा। तो बेसिकली ये सारी दिक्कत है। मैं जाऊँगा अभी दोबारा KTM के शोरूम पर जाना है मेरे को, तो वहाँ के दोबारा पूरी फुल सर्विस दोबारा से कराऊंगा। अपनी जो तीसरी सर्विस है, अभी 6000 किलोमीटर चली है, 5000 पे दूसरी थी, अब 6000 चलिए। 6000 में इतनी सारी दिक्कतें फेस कर ली है मैंने। तो अब जाऊंगा, देखते हैं वहाँ पे क्या क्या सोल्यूशन देते हैं। उन्होंने मेरे को पहले भी बुलाया था, मैंने उनकी कंप्लेंट करी थी इस चक्कर में कि ऐसे अभी सर्विस करा के आऊँ और ऐसे दिक्कतें आ रही हैं। तो उन्होंने मेरे को बुलाया था, लेकिन दिक्कत ये है कि 100 किलोमीटर तो एक साइड पड़ जाता है, तो जाने में दिक्कत पड़ती है। तो बेसिकली हमारा ये सब था जो इसमें दिक्कत चल रही थी। तो हम जो आपको मैं ये कहना चाहूँगा यार
KTM लेनी है ना तो भाई बढ़िया जगह से लेना यार। मेरे को यार दुख हो गया सर्विस जब करा गया हूँ, जब मेरे वीडियो भाई और भी देख रहे हैं, वाले भाई भी देख रहे हैं, लेकिन मैं ना भाई सर्विस से सेटिस्फाई नहीं हूँ भाई। अगर आप वीडियो देख रहे हो ना, सर्विस से सेटिस्फाई बिल्कुल नहीं हुआ इस बार। मैं इतनी दिक्कतें फेस कर रहा हूँ ना इसके अंदर, इतनी दिक्कतें, आवाज हुआ, ये हुआ, कभी कुछ खटक रहा, कभी कुछ खटक रहा है, ये सारी दिक्कतें हो रही है भाई। वीडियो बस यहीं तक रखते हैं, तो ये खत्म करते हैं। मेन मैंने आपको बता दिया मैं कौन सी दिक्कतें फेस कर रहा हूँ। तो KTM RC 200 लेने से पहले ये चीज़ें आप सोच लेना कि आपको, मैंने आपको तो बता दिया क्या क्या दिक्कत फेस कर सकते हो। मेरे साथ और भी बंदे हैं, वो भी ये दिक्कत फेस कर रहे हैं। तो ये लेनी है तो ये दिक्कत आपको भी आ सकती है, तो ये लेना है तो ये सोच लेना कि भैया मेरे को आवाज जाएंगी, और आवाज आएगी यार आपको खुद दिल को, मेरे को ना मन से उतरने लग गई सच बताऊँ तो। मेरा अभी नहीं लिया और मेरे मन से उतरना शुरू हो गया। मेरा पता ऐसा हो रहा है कि इसको बेच के कोई और ले लूँ। अब अभी मेरे को इतना ज़्यादा शौक था ना KTM का, लेकिन अब खत्म हो चुका है शौक। तो आप थोड़ा देख के ये चीज़ लेना कि अगर ये लेनी है तो आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। तो मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।